मेरे प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इट इज़ क्लास 8 ट्रांसपोर्टेशन इन प्लांट्स एंड एनिमल्स। हम पढ़ने जा रहे हैं जनरल साइंस है टॉपिक। आज हम इसमें पढ़ने जा रहे हैं द ब्लड वेसल्स। ब्लड वेसल्स क्या होते हैं? इमेजिन टू सिस्टम्स ऑफ पाइप्स, वन लार्ज एंड वन स्मॉल। दो किस्म पाइप्स होते हैं जिनको ब्लड वेसल्स कहते हैं। एक छोटी होते हैं, एक बड़ी होती हैं। बोथ मीटिंग एट ए सेंट्रल पंपिंग स्टेशन, दोनों एक जगह मिल जाते हैं, उसे पंपिंग स्टेशन कहते हैं। दिस विल गिव यू एन आइडिया ऑफ सर्कुलेटिव सिस्टम। ये आपको एक आइडिया देगा सर्कुलेटिव सिस्टम का। द स्मॉलर सिस्टम ऑफ पाइप्स गोज फ्रॉम द हार्ट। छोटी जो नालियाँ होती हैं ये हार्ट से जाके लंग्स में जाते हैं एंड बैक वहाँ से वापस आते हैं। द लार्ज वन गोज फ्रॉम द हार्ट। बड़ी जो है हार्ट से जाते हुए टू वेरियस पार्ट्स ऑफ द बॉडी में मुख्तलिफ अंगों में जाते हैं। द पाइप्स प्रेजेंट, उन पाइपों को कहते हैं ब्लड वेसल्स, आर्टरीज, वेन्स एंड कैपिलरीज। आर्टरीज क्या होती है? आर ब्लड वेसल्स इन विच ब्लड इज गोइंग अवे फ्रॉम द हार्ट। आर्टरीज वो ब्लड वेसल्स होते हैं जो ब्लड में ब्लड कहाँ से, जो विच ब्लड इज गोइंग अवे, हार्ट से जो ब्लड जाता है वो उसी के लिए एक आर्टरीज में से ये ब्लड जाता है टू ऑल पार्ट्स ऑफ द बॉडी। इन वेन्स क्या होती है? द ब्लड इज़ कमिंग बैक। वहाँ बाकी सेल्स से जो ब्लड वापस हार्ट को आते हैं वो किस में से? वेन्स में से आती है। आर्टरीज आर कैरिंग ऑक्सीजन रिच। आर्टरीज क्या ले जाती है? ऑक्सीजन, जिसमें भरपूर ऑक्सीजन होते हैं ब्लड। एंड द वेन्स आर ब्रिंगिंग बैक्स। वेन्स वापस लाते हैं ब्लड को जो कार्बन डाइऑक्साइड वाला होता है। ब्लड लोडेड विद वेस्ट प्रोडक्ट्स, वो कार्बन डाइऑक्साइड और लोडेड विद वेस्ट प्रोडक्ट से होता है। एंड नेटवर्क ऑफ कैपिलरीज फ्रॉम द connection between the arteries and the veins. The pumping station is called heart. A network of capillaries forms the connection between the arteries और veins के दरमियान एक connection होता है. The pumping station is called heart. Arteries lies deep in the tissue. Arteries जो गोश्त में अंदर होते हैं, except at the wrist के बगैर, at the temple and along the sides of the neck. The pulse can be felt at any of these places. हम कहीं भी जाके पल्स, हम नब्ज़ को हम जानते हैं वहाँ पे, पल का रिस्ट पे, टेम्पल पे, साइड द नेक. Veins lie close to the surface. Veins कहाँ पे? Close to surface of skin and can be seen as greenish blue lines in our hands and legs. वो हम जैसे हमारे हाथों और पाँवों में होते हैं ब्लू लाइन्स, उनको हम क्या कहते हैं? Veins. This was all about the blood vessel. शुक्रिया बच्चों।